हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल M2 एक्सपेरिमेंट्स। तो आज हम बनाएंगे माउंट फूजी घर पे। माउंट फूजी नहीं पता क्या है? माउंट फूजी एक वोल्केनो है जो जापान में आया है और आज हम उसे घर पे बनाएंगे, लेकिन अंडर वाटर। तो चलिए, विद द हेल्प ऑफ दिस बेबी ऑयल और ये फूड कलर है जो आप बाहर खाने जाते हो पंजाबी वगैरह, उसमें सब डाला हुआ था रेड कलर का, वो है। इन दोनों की हेल्प से और ये एस्प्रिन टेबलेट की हेल्प से हम बनाएंगे एक अंडर वाटर वोल्केनो। तो चलिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हमने जो आज का एक्सपेरिमेंट किया था अंडर वाटर वोल्केनो का, वो सही तरीके से रिएक्ट कर चुका है और आप देख सकते हो अभी भी इसके अंदर से बबल्स निकल रहे हैं। देखिए दोस्तों, अभी भी इसका रिएक्शन चालू है और ये बहुत ही बढ़िया नज़ारा है। अब देख सकते हो एस्प्रिन ने जो फूड कलर के साथ अपना रिएक्शन दिखाया वो बहुत सही है। और हाँ फ्रेंड्स, एक बात और, आप इसे अपने घर पर भी कर सकते हो, इसमें कोई हार्म नहीं है या तो किसी को नुकसानी नहीं पहुंचेगी। एकदम सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है। बेबी ऑयल, फूड कलर एंड एस्प्रिन, इन तीन चीज़ों की हेल्प से आप ये जो अंडर वाटर वोल्केनो का एक्सपेरिमेंट है वो आप अपने घर पे बना सकते हो और हाँ, अपने फ्रेंड्स को इम्प्रेस कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्लीज़ प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे नोटिफिकेशंस आपको रेगुलरली मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।